लोग जाने ही गीत है, लोग जाने ही गीत है। ये तो ब्रह्म विचार, ये तो ब्रह्म विचार, लोग जाने ही गीत है। लोग जाने ही गीत है, लोग जाने ही गीत है। विद्यमान में पाव हो, विद्यमान में पाव हो, गुर पूरा पेट्यो वड़ पागी, गुर पूरा पेट्यो वड़ पागी, जन नानक कतह न ताव हो, बिसर नाहीं कबहू ही एते, ए विद्यमान में पाव हो। बस साढ़े मन में यह विधि ये तरीका समझा के पा दिओ, किहड़ा तरीका भी सानू विसरे ना, बस उठदियां बहिंदियां तुरदियां फिरदियां किवें ना किवें तुसीं सानू याद रही हो, बस सानू नहीं पता है किहड़ी विधि है, पर तुसीं कृपा कर दिओ, तुसीं बख्शिश कर दिओ कि सानू विसरे ही ना, असीं हमेशा ही तैनू ध्यौंदे रहीए। गुरपुरा भेट्यो वडभागी, जन नानक कतह न धावो। तो पंजे नानक पातशाह कहते वे भाग जो हो उद्यम किया तो पूरा गुरु मिलया। इस तरह फिर ये हूँ मन कित नहीं जाता, जो पूरे गुरु नाल जुड़िया मन बचन से कर्म करके, तो हूँ मन कित नहीं भजदा, ये मन स्थिर होया गुरु दसे मार्ग के उत्ते तुर पिया। क्योंकि पहला तो असं लोगों की सुनते पे सी कोई की कहता है, कोई की कहता है, हूँ जो गुरु नाल जुड़े होने सूँ इन्ना पता कि गुरु ये कहता है, बस गुरु ने यह गल आखी है। गुरु के दसे मार्ग के अनुसार जो बंदा तुर पिया, बहुते लोग पुछते रहे तुसी केस क्यों नहीं कटाते जी, गुरु का हुक्म है, केस गुरु की मोहर ने, फिर जी तुसी नौ क्यों कटाने तो फिर फलाना क्यों करते। मैं जी सानू बारे नहीं पता, सानू तो गुरु ने आख्या रिश्वत नहीं लैनी, सानू गुरु ने आख्या झूठ नहीं बोलना, सानू गुरु ने आख्या केस नहीं कटाने, सानू गुरु ने आख्या विक्रम नहीं करना। जिहड़ी गल सानू गुरु ने आखी है सानू नहीं पता वो पिछे चंगा की है माड़ा की है, असीं इहदे नाल कोई लेना देना नहीं, सानू तो गुरु ने आख्या ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਇਹ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਕਿੱਥੇ ਪਹੁੰਚਾਂਗੇ ਇਹ ਗੁਰੂ ਜਾਣੇ, ਇਹ ਵਿਧੀ ਉਹ ਆਪ ਹੀ ਜਾਣਦੇ ਨੇ। ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਗੁਰੂ 'ਤੇ ਭਰੋਸਾ ਕਰ ਲਿਆ, ਯਕੀਨ ਕਰ ਲਿਆ, ਫਿਰ ਉਹ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਅਕਾਲ ਪੁਰਖ ਆਪ ਹੀ ਆਣ ਮਿਲਦਾ ਹੈ। ਹਾਂਜੀ ਸੋਰਠ ਮਹੱਲਾ ਪੰਜਵਾਂ, ਸੋਰਠ ਮਹੱਲਾ ਪੰਜਵਾਂ, ਜਾਂ ਕੈ ਸਿਮਰਨ ਸਭ ਕਛ ਪਾਈਐ, ਜਾਂ ਕੈ ਸਿਮਰਨ ਸਭ ਕਛ ਪਾਈਐ, ਬਿਰਥੀ ਕਾਲ ਨ ਜਾਈ, ਬਿਰਥੀ ਕਾਲ ਨ ਜਾਈ, ਤਿਸ ਪ੍ਰਭ ਤਿਆਗ ਅਵਰ ਕਤਰਾਚ ਹੋ, ਜੋ ਸਭ ਮੈਂ ਰਹਿਆ ਸਮਾਈ, ਹਰ ਹਰ ਸਿਮਰੋ ਸੰਤ ਗੋਪਾਲਾ, ਸਾਧ ਸੰਗ ਮਿਲ ਨਾਮ ਤਿਆਵ ਹੋ, ਪੂਰਨ ਹੋਵੇ ਕਾਲਾ, ਰਹਾਓ। ਸੋਰਠ ਮਹੱਲਾ ਪੰਜਵਾ, ਜਾਂ ਕੈ ਸਿਮਰਨ ਸਭ ਕਿਛ ਪਾਈਐ, ਬਿਰਥੀ ਕਾਲ ਨਾ ਜਾਈ, ਤਿਸ ਪ੍ਰਭ ਤਿਆਗ ਅਵਰ ਕਤ ਰਾਚੋ, ਜੋ ਸਭ ਮੈਂ ਰਿਹਾ ਸਮਾਈ। ਪੰਚਮ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਮਹਾਰਾਜ ਫਿਰ ਸਮਝਾਉਂਦੇ ਨੇ ਕਿ ਮਨਾ ਐ ਜੀਵ, ਜਾਂ ਕੈ ਸਿਮਰਨ ਸਭ ਕਿਛ ਪਾਈਐ, ਜਿਹਦਾ ਸਿਮਰਨ ਕਰਨ ਨਾਲ ਸਭ ਕੁਝ ਪ੍ਰਾਪਤ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਬਿਰਥੀ ਘਾਲ ਨਾ ਜਾਈ, ਤੇਰੀ ਕੀਤੀ ਹੋਈ ਘਾਲ ਕਮਾਈ ਵਿਅਰਥ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦੀ, ਉਹ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਕਾ ਪੁਰਖ ਵਿਅਰਥ ਨਹੀਂ ਜਾਣ ਦਿੰਦਾ, ਜੇ ਤੂੰ ਘਾਲ ਕਮਾਈ ਕੀਤੀ ਹੈ ਉਹ ਵਿਅਰਥ ਨਹੀਂ ਜਾਏਗੀ। ਤਿਸ ਪ੍ਰਭ ਤਿਆਗ ਅਵਰ ਕਤ ਰਾਚੋ,
ਉਹੋ ਜਿਹੇ ਪ੍ਰਭੂ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਤੇਰੀ ਘਾੜ ਨੂੰ ਵਿਅਰਥ ਨਹੀਂ ਜਾਣ ਦਿੰਦਾ, ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਪ੍ਰਭੂ ਨੂੰ ਉਸ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਅਕਾਲ ਪੁਰਖ ਨੂੰ ਛੱਡ ਕੇ ਫਿਰ ਹੋਰ ਪਾਸੇ ਕਿਉਂ ਦੌੜਿਆ ਫਿਰਦਾ? ਜੋ ਸਮੇਂ ਰਿਹਾ ਸਮਾਈ, ਉਹ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੋ ਸਾਰਿਆਂ ਵਿੱਚ ਹੀ ਸਮਾਇਆ ਹੋਇਆ, ਉਹਨੂੰ ਛੱਡ ਕੇ ਫਿਰ ਹੋਰ ਪਾਸੇ ਕਿਉਂ ਦੌੜਿਆ ਫਿਰਦਾ? ਸਵਾਲ ਕੀਤਾ ਮਰ ਨੇ ਜੀਵ ਨੂੰ ਵੀ ਨਾਲ। ਹਰ ਹਰ ਸਿਮਰੋ ਸੰਤ ਗੋਪਾਲਾ। ਇਸ ਕਰਕੇ ਇਹ ਸੰਤ ਜਨੋ ਮਿਲ ਕੇ ਬੈਠ ਕੇ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਵਿੱਚ, ਸੰਤ ਗੋਪਾਲਾ ਜਿਹੜਾ ਧਰਤੀ ਦੀ ਪਾਲਣਾ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਅਕਾਲ ਪੁਰਖ ਹੈ, ਉਹਨੂੰ ਮਿਲ ਕੇ ਸਿਮਰਨਾ ਕਰੋ। ਸਾਧ ਸੰਗ ਮਿਰ ਨਾਮ ਧਿਆਵੋ ਪੂਰਨ ਹੋਵੇ ਕਾਲਾ। ਮਨ ਕਹਿੰਦੇ ਸਾਧ ਸੰਗ ਵਿੱਚ ਮਿਲ ਕੇ ਬੈਠ ਕੇ ਉਸ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦਾ ਨਾਮ ਨੂੰ ਧਿਆਉਣਾ ਕਰੋ, ਤੁਹਾਡੀ ਘਾਲ ਪੂਰਨ ਹੋ ਜਾਏਗੀ, ਉਹਦੇ ਦਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਕਬੂਲ ਹੋ ਜਾਓਗੇ। ਸਾਰ ਸੰਭਾਲੈ ਨਿਤ ਪ੍ਰਤ ਪਾਲੈ, ਸਾਰ ਸੰਭਾਲੈ ਨਿਤ ਪ੍ਰਤ ਪਾਲੈ, ਪ੍ਰੇਮ ਸਹਿਤ ਗਲ ਲਾਵੈ, ਪ੍ਰੇਮ ਸਹਿਤ ਗਲ ਲਾਵੈ, ਕਹੁ ਨਾਨਕ ਪ੍ਰਭ ਤੁਮਰੇ ਬਿਸਰਤ, ਪ੍ਰਭ ਤੁਮਰੇ ਬਿਸਰਤ, ਜਗਤ ਜੀਵਨ ਕੈਸੇ ਪਾਵੈ, ਸਾਰ ਸੰਭਾਲੈ ਨਿਤ ਪ੍ਰਤ ਪਾਲੈ, ਪ੍ਰੇਮ ਸਹਿਤ ਗਲ ਲਾਵੈ। ਜਿਹੜੇ ਸਿਮਰਨ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਧਿਆਉਂਦੇ ਨੇ, ਯਾਦ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਉਹ ਇਸ ਗੱਲ ਨੂੰ ਬੜੀ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਮਝਦੇ ਨੇ। ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੇ ਗੁਣ ਨੇ ਵੇਖੋ ਏਡੇ ਵੱਡੇ। ਸਾਰ ਸੰਭਾਲੈ, ਉਹ ਸਭ ਦੀ ਖਬਰ ਲੈਂਦਾ, ਸੰਭਾਲ ਕਰਦਾ। ਨਿਤ ਪ੍ਰਤ ਪਾਲੈ, ਨਿਤ ਹਰ ਰੋਜ਼ ਪ੍ਰਤਿਪਾਲਣਾ ਕਰਦਾ ਹੈ। ਹਰ ਰੋਜ਼ ਤੋਂ ਕਿਉਂ ਭਾਵ ਹੈ? ਕਿਉਂਕਿ ਮਨ ਸਾਡਾ ਬਦਲਦਾ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ। ਮਹਾਰਾਜ ਕਹਿੰਦੇ ਸਾਹਿਬ ਮੇਰਾ ਨੀਤ ਨਵਾਂ, ਸਦਾ ਸਦਾ ਦਾਤਾਰ। ਉਹ ਦਾਤਾਂ ਦੇਣ ਵਾਲਾ ਹੈ, ਉਹ ਸਾਡੀ ਸੰਭਾਲ ਕਰਦਾ ਹੈ। ਪ੍ਰੇਮ ਸਹਿਤ ਗਲ ਲਾਵੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਜਦੋਂ ਕੋਈ ਬੱਚਾ ਔਗਣ ਕਰਕੇ ਆਉਂਦਾ ਹੈ, ਜਦੋਂ ਕੋਈ ਬੱਚਾ ਗਲਤੀ ਕਰਕੇ ਆਉਂਦਾ ਹੈ, ਉਹਨੂੰ ਝਿੜਕਣ ਵਾਲੇ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਨੇ, ਉਹਦੇ ਔਗਣ ਕੱਟਣ ਵਾਲੇ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਨੇ, ਉਹਨੂੰ ਭੁੰਜੇ ਲਾਉਣ ਵਾਲੇ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਨੇ, ਉਹਨੂੰ ਡਿਸਕਰੇਜ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਨੇ। ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮਾਂ ਪਿਓ ਗੜ ਨਾਲ ਲਾਉਂਦਾ ਹੈ, ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਉਹ ਪ੍ਰਭੂ, ਉਹ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਅਕਾਲ ਪੁਰਖ, ਜਦੋਂ ਉਹ ਇਨਸਾਨ ਸਿਮਰਨ 'ਤੇ ਬੈਠਦਾ, ਉਹਦੇ ਔਗਣਾਂ ਨੂੰ ਨਾ ਚਤਾਰਦਾ ਹੋਇਆ ਮੁੜ ਕੇ ਫਿਰ ਗੜ ਨਾਲ ਲਾ ਲੈਂਦਾ। ਇੰਨਾ ਦਿਆਲੂ ਹੈ, ਇੰਨਾ ਕਿਰਪਾਲੂ ਹੈ। ਤੁਸੀਂ ਕਦੇ ਵੇਖੋ ਕਿ ਜਿਸ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਝਿੜਕਾਂ ਹੀ ਝਿੜਕਾਂ ਮਿਲੀਆਂ ਹੋਣ, ਜਿਸ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਠੋਕਰਾਂ ਪਈਆਂ ਹੋਣ, ਉਹਨੂੰ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਾ ਲਾ ਲਵੇ, ਉਸ ਬੱਚੇ ਦੀ ਕੀ ਹਾਲਤ ਹੁੰਦੀ? ਜਿਸ ਨੂੰ ਸਮਾਜ ਨੇ ਠੋਕਰਾਂ ਹੀ ਮਾਰੀਆਂ ਹੋਣ, ਇਹ ਸਮਾਜ ਨੇ ਜਿਸ ਨੂੰ ਔਗਣੇ ਕੱਢੇ ਹੋਣ, ਜਿਹਦੇ ਉੱਤੇ ਦੋਸ਼ ਹੀ ਲਾਉਂਦੇ ਹੋਣ, ਅਤੇ ਜੇ ਕੋਈ ਉਹਨੂੰ ਗੱਲ ਨਾ ਲਾ ਲਏ, ਜਦੋਂ ਉਹ ਪਰਮਾਤਮਾ ਨੂੰ ਗੱਲ ਨਾ ਲਾਉਂਦਾ ਤਾਂ ਉਹਦੀ ਹਾਲਤ ਵੇਖਣ ਵਾਲੀ ਹੁੰਦੀ। ਜਿਹੜੇ ਸਿਮਰਦੇ ਨੇ, ਯਾਦ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਧਿਆਉਂਦੇ ਨੇ, ਇਸ ਅਵਸਥਾ ਨੂੰ ਬੜੀ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮੰਨਦੇ ਨੇ। ਅਤੇ ਮਹਾਰਾਜ ਸਮਝਾਉਂਦੇ ਨੇ ਇੱਥੇ ਕਿ ਉਹ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਇੰਨਾ ਦਿਆਲੂ ਹੈ, ਇੰਨਾ ਕਿਰਪਾਲੂ ਹੈ। ਕਹਿੰਦੇ ਸਾਰ ਸੰਭਾਲੈ, ਨਿਤ ਪ੍ਰਤਪਾਲੈ, ਪ੍ਰੇਮ ਸਹਿਤ ਗੱਲ ਲਾਵੈ, ਬੜੇ ਪ੍ਰੇਮ ਨਾਲ ਉਹ ਪਰਮਾਤਮਾ, ਉਹ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਅਕਾਲ ਪੁਰਖ ਆਪਣੇ ਪਿਆਰਿਆਂ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਗੱਲ ਨਾਲ ਲਾ ਲੈਂਦਾ, ਤਾਂ ਤੀਵਾ ਨਹੀਂ ਲੱਗਣ ਦਿੰਦਾ। ਕਹੋ ਨਾਨਕ ਪ੍ਰਭ ਤੁਮਰੇ ਬਿਸਰਤ, ਜਗਤ ਜੀਵਨ ਕੈਸੇ ਪਾਵੈ। ਪੰਜਵੇਂ ਨਾਨਕ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਮਾ ਕੇ ਪ੍ਰਭੂ ਜੀ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਵਿਸਾਰ ਕੇ ਇਹ ਸੰਸਾਰ ਜੀਵਨ ਫਿਰ ਕਿਵੇਂ ਪਾ ਸਕਦਾ? ਭਾਵੇਂ ਸੰਸਾਰ ਵੱਸਦਾ, ਭਾਵੇਂ ਸੰਸਾਰ ਘੁੱਗ ਵੱਸਦਾ, ਪਰ ਤੇਰੇ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ ਜੀਵਨ ਨਹੀਂ, ਤੇਰੇ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ ਉਹ ਜੀਵਨ ਨਹੀਂ। ਉੱਥੇ ਲਾਸ਼ਾਂ ਪਈਆਂ ਘੁੰਮਦੀਆਂ ਨੇ, ਉੱਥੇ ਇੱਕ ਟਾਈਮ ਪਾਸ ਹੈ। ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਤੇਰੇ ਨਾਮ ਨੂੰ ਜਪਿਆ, ਅਰਾਧਿਆ, ਸਿਮਰਿਆ, ਜੀਵਨ ਤੇ ਉਹ ਕਮਾ ਕੇ ਗਏ ਨੇ, ਤੇ ਨਹੀਂ ਤੇ ਜੀਵਨ ਨੂੰ ਭੋਗ ਕੇ ਚਲੇ, ਹਨੇਰਾ ਢੋ ਕੇ ਚਲੇ ਗਿਆ ਸੰਸਾਰ ਤੋਂ। ਹਾਂਜੀ। ਸੋਰਠ ਮਹੱਲਾ ਪੰਜਵਾ, ਸੋਰਠ ਮਹੱਲਾ ਪੰਜਵਾ, ਅਵਿਨਾਸ਼ੀ ਜੀਵਨ ਕੋ ਦਾਤਾ, ਅਵਿਨਾਸ਼ੀ ਜੀਵਨ ਕੋ ਦਾਤਾ, ਸਿਮਰਤ ਸਭ ਮਲ ਖੋਈ, ਸਿਮਰਤ ਸਭ ਮਲ ਖੋਈ, ਗੁਣਦਾਨ ਭਗਤਨ ਕੋ ਵਰਤਨ, ਗੁਣਦਾਨ ਭਗਤਨ ਕੋ ਵਰਤਨ, ਬਿਰਲਾ ਪਾਵੈ ਕੋਈ, ਬਿਰਲਾ ਪਾਵੈ ਕੋਈ, ਮੇਰੇ
मन जाप गुर गोपाल प्रभ सोई। मेरे मन जाप गुर गोपाल प्रभ सोई। जाकी शरण पाया सुख पाईऐ। बहुत दुख ना होई। रहाओ सोरठ महला पंजवा अविनाशी जीवन को दाता सिमरत सब मल खोई। गुण निदान भगतन को बरतना बिरला पावे कोई। पंचम पातशाह इस शब्द विच उस परमात्मा दे नाम जपन नाल मन के सारे दुख साढ़े अंदरले पाप दूर होंदे ने। अविनाशी ना नाश होण वाला दाता देण वाला अविनाशी जीवन को दाता इन्हां जीवां नूं दाता देण वाला वो वाहिगुरु अकाल पुरख देंदा दे लेंदे थक पाहे जुगा जुगंतर खाही खाहे वो देंदा आ रहे। कहिंदे वो वाहिगुरु अकाल पुरख ना नाश होण वाला पहला भी सी हुण भी है अगों भी रहेगा। आदि सच जुगाद सच है ही सच नानक होसी भी सच। अविनाशी जीवन को दाता सिमरत सब मल खोई। जिनू सिमरन करन नाल सारी मैल सारे पाप खोए गए। पर ये मत पापा कै संग ओ तो पै नावे कै रंग। गुण निदान भगतन को वर्तना बिरला पावै कोई। ओ वाहिगुरु अकाल पुरख गुणा दा खजाना है। ओदे गुण वरतन वास्ते ने भगतां लई पर ओदे उसना गुणा नूं विरले विरले ही वरतदे ने। परमात्मा दी सांझ गुणा नाल है। परमात्मा नाल सांझ है गुणा नाल। नाम की है? नामी दे गुण। नामी दे गुणा नूं धारण करना ही ते नाम जपना है। खंड खंड कहण नाल मूँह मिठा नहीं हुंदा। मारे कहिंदे इह तेरे भगत ने इह तेरे गुणा दे खजाने चों नाम दी दात लैंदे ने गुणा नूं लैंदे ने वरतदे ने इतने भगतों वास्ते। पर इस दात नूं विरले विरले ने कहने विरला पावै कोई। मेरे मन जप गुरु गोपाल प्रभ सोई। ऐ मेरे मना जपना कर उस गुरु नूं गोपाल नूं धरती दी पालना करन वाले नूं ज्ञान दे सागर नूं। ओ प्रभु है तेरा ओ तेरा मालिक है। जां की शरण पया सुख पाईऐ बहुत दुख ना होई। मारक ने जिहदी शरण विच गया सुख ही प्राप्त होंदा है। मुड़ के तैनूं किसे किस्म दा कोई दुख नहीं होएगा। इस करके उहनूं जपना कर सिमरना कर। बड़ भागी साध संग प्राप्त। बड़ भागी साध संग प्राप्त। तिन भेटत दुर्मत खोई। तिन भेटत दुर्मत खोई। तिन की तुर नानक दास वांछै। नानक दास बचे। जिन हर नाम हृदय परोई। वड भागी साध संग प्राप्त। तिन भेटत दुर्मत खोई। मर्ग ने वड्डे भाग ने साध संग प्राप्त हुंदी। बिन भागा साध संग न लब्भे। बिन संगत मैल परीजा जियो। वड भागी साध संग प्राप्त। साध संग दी प्राप्ति वड्डे भाग ने। तिन भेटत दुरमत खोई। उन्हां गुरमुख प्यारियां नूं साध संग च आ के जदों मिले ते भैड़ी मत चली गई। जिन्हां दसंदियां दुरमत वंझै मित्र असाडड़े सही। उह साडे वधिया मित्र ने जिन्हां नूं मिल के साडी भैड़ी कर्म साडी भैड़ी सोच चली जांदी भैड़ी मत निकल जांदी। कहने भैड़ी मत चली गई संगत विच आके। तिन की धूर नानक दास बाछै जिन हर नाम हृदय परोई। ते पंजवें नानक पातशाह मैं कहने मैं भाई उन्हां गुरमुख प्यारियां दी चरण धूल लोचदा जिन्हां ने हरी दे नाम नूं हिरदे विच परो लिया। जिहड़े उठदियां बहिंदियां तुरदियां फिरदियां उस प्रभु दा नाम नूं जपदे ने
आराधते ने, सिमरते ने, याद करते ने, जिहड़े उस वाहिगुरू अकाल पुरख के गुणा नाल सांझ पाउंदे ने, वह बर्तन वर्त वर्तारा जिन्हां दा उस मालिक नाल है, ते उन्हां दी चरण धूड़ महाराज कहिंदे मैं मंगदा जिन्हां ने उस वाहिगुरू नाम नूं हिरदे विच प्रो लिया। जन्म जन्म के दुख निवारै, जन्म जन्म के दुख निवारै, सुका मन साधारै, सुका मन साधारै, दर्शन भेटत होत निहाला, दर्शन भेटत होत निहाला, हर का नाम विचारै, नाम विचार, मेरा वैद गुरु गोविंदा, मेरा वैद गुरु गोविंदा, हर हर नाम औखद मुख देवै, हर हर नाम औखद मुख देवै, काटै जम की फंदा, काटै जम की फंदा, रहाओ सोरठ महला पंजवां। जन्म जन्म के दुख निवारै, सूखा मन साधारै, दर्शन भेटत होत निहाला, हर का नाम विचारै। वो वाहिगुरु अकाल पुरख का नाम जो सानू गुरु वालों प्राप्त हुंदा, ते मालक ने साडे जन्मां जमांतरां दे दुखां नू दूर करदा, नाश करदा। सूका मन साधारै, ये जिहड़ा मन परमात्मा दे नाम पक्षों खाली होया पिया सी, सुका होया सुकिया पिया सी, कहिंदे उहनूं आसरा दिंदा है। दर्शन भेट तो होत निहाला, गुरु दा दर्शन करन नाल अंदर खुशी प्राप्त हुंदी, आनंद प्राप्त हुंदा है। दर्शन भेट तो होत निहाला, हर का नाम विचारै, उदों ये मन हरी दे नाम की विचार करन लग पिया, बख्शिश कीती, मेरा वैद गुरु गोविंदा। महाराज कहिंदे साडा जिहड़ा वैद है ना, डॉक्टर है, वह साडा गुरु है गोविंद, सारी धरती नूं पैदा करन वाला, क्योंकि संसार रोगी है, असी रोगी हाँ मानसिक तौर पर, अंदर कामनावां बड़ियां ने, इच्छावां बड़ियां ने, उन्हां इच्छावां करके असी रोगी हो गए, मोह विच पै गए, कामनावां विच पै गए, तो इस करके हंकारी हो गए। तो मैं कहना ये सारे रोगों तो दूर करने वाला साडा इको एक डॉक्टर है वैद, मेरा वैद गुरु गोविंदा। हर हर नाम औखद मुख देवै, काटै जम की फंदा। गुरु की करदा है? गुरु हरि दा नाम साढ़े मुख विच दिंदा है, तो साढ़े अंदरले जिहड़े पाप ने ना, जमां दी फंदियां पाईयां होईयां ने, ये काम क्रोह लोह मोह हंकार, इन्हों तोड़ देंदा है। गुरु का नाम बख्शिश करता है, परमात्मा का नाम वो साढ़े अंदरलिया सारिया फाहियां तोड़द, जिन्हों करके असी फसे हुए सांस मोह माया के जाल में। समरथ पुरख पूर्ण विदाते, समरथ पुरख पूर्ण विदाते, आपे करण हारा, अपना दास हर आप उबारिया, अपना दास हर आप उबारिया, नानक नाम अधारा, समरथ पुरख पूर्ण विधाते, आपे करण हारा। हे प्रभु जी, तुसी करण कारण समरथ हो, तुसी पूर्ण हो, आद पूर्ण, मध पूर्ण, अंत पूर्ण परमेश्वर है, तुसी विधाते हो, सारिया विधियां नूं जानण वाले हो, आपे करण हारा। हे प्रभु, तुसी आप ही करण हार हो, समरथा है तुहाडे विच, तुसी करण कारण समरथ हो। अपना दास हर आप उभारिया, असी तो तुहाडे दास बन के तुहाडे शरण विच आए सां, तुसी आप ही कृपा कीती, इस मोह माया तो, इस संसार तो, इन्हां रोगां तो सानू उभार लिया, बचाउण वाले तुसी आप हो। रोगण ते अरसोगण ते जल जोगण ते बहु भांत बचावै, उह बचाउंदा है, उह वाहिगुरू अकाल पुरख आप बख्शिश करदा है। अपना दास हर आप उभारिया, नानक नाम अधारा।
ते पंजवे नानक पातशाह मगन हे प्रभु जीओ सानू आसरा सिर्फ ते सिर्फ तुहाडे नाम दा है। तुहाडे नाम करके ही असी अरोग हो गए, इन्हां रोगां तों बच गए। सो समा संपूर्ण हुंदा है, होईआं भुल्लां दी खिमा मंगदे हां जी। वाहिगुरु जी का खालसा, वाहिगुरु जी। मेरे राम हम बारक हर प्रभ के हैं ए आणे, हम बारक हर प्रभ के हैं ए आणे।